नमस्कार टेक ट्यूबर्स, स्वागत है आपका प्रो टेक्नोलॉजी यूजर्स की इस नई वीडियो में। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कैसे आप फिक्स कर सकते हैं माइक की नॉइस प्रॉब्लम प्राइम ओएस में। सो लेट्स गेट इन। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी, अगर वो आपने ट्राई नहीं करी है तो पहले उसे ट्राई कर लीजिए। अगर वो काम नहीं करती है तब इसे ट्राई कीजिए। उसमें कई लोगों को ये प्रॉब्लम हो रही थी कि एल्सा मिक्सर में सिर्फ एक ऑप्शन आ रहा था, तो अगर एक ही ऑप्शन आ रहा है एल्सा मिक्सर में तो ये वाला मेथड अप्लाई कीजिए। और ये वाला मेथड अगर नहीं चल रहा है तो मैं इसके बाद एक और वीडियो बनाऊंगा जिससे आप उस एल्सा मिक्सर को ठीक कर सकते हैं। तो इस वाली वीडियो में मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा है ini.sh फाइल का। माइक नॉट वर्किंग को फिक्स करने के लिए पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें भी पहले एक ऐसी फाइल थी, लेकिन उसमें माइक बूस्ट ऑफ नहीं किया है। तो इसमें मैं माइक बूस्ट ऑफ करके आपको लिंक दे रहा हूँ। अगर वो वाली फाइल की वजह से माइक में नॉइस आ रही है तब इस वाली फाइल को आप पेस्ट कीजिए। तो सबसे पहले आपने प्ले स्टोर में जाके ES फाइल एक्सप्लोरर डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड हो जाने के बाद आपको प्राइम ओएस की सेटिंग्स में जाना है और सबसे नीचे स्क्रॉल करना है। अबाउट डिवाइस में जाकर सबसे नीचे जाना है और यहाँ पे बिल्ड नंबर पे रैपिडली क्लिक्स करने हैं और कुछ देर बाद यू आर नाउ डेवलपर लिखा हुआ आएगा। उसके बाद आपने बैक जाकर डेवलपर ऑप्शंस में क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे रूट एक्सेस में आपने क्लिक करना है और एप्स एंड ADB में क्लिक कर देना है। इसके बाद आपने ES फाइल एक्सप्लोरर खोल लेना है। ग्रांट नाउ में क्लिक कर लीजिए, अलाउ में क्लिक कीजिए, स्टार्ट नाउ में क्लिक कर लीजिए। अब लेफ्ट साइड के कॉलम में स्क्रॉल डाउन कीजिए और यहाँ पे रूट एक्सप्लोरर को ऑन कर दीजिए। इसके बाद इंटरनल स्टोरेज में आपने क्लिक करना है और जो लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है उसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड में वो फाइल आ जाएगी, उसमें होल्ड करके आपको इसे कॉपी करना है और यहाँ पे एक स्लैश बटन है और यहाँ पे आपको एक स्लैश दिखेगा, आपने इसमें क्लिक करना है और इसके बाद ECT नाम के फोल्डर में क्लिक करना है और यहाँ पे उस फाइल को पेस्ट कर देना है। ओवरराइट में क्लिक कर दीजिए। माइक को फिक्स करने के लिए जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें भी यही मेथड्स आपने करने थे, पर वो फाइल इस फाइल से अलग है। उस फाइल में नॉइस रिडक्शन नहीं है, लेकिन इस फाइल में नॉइस रिडक्शन मैंने कर दी है। अब अपने प्राइम ओएस को रिस्टार्ट कर लीजिए और माइक की नॉइस प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर आपने पार्ट 1 की वीडियो नहीं देखी थी तो यहाँ पे क्लिक करके पार्ट 1 की वीडियो देख लीजिए, उसके बाद ही इस मेथड को अप्लाई कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग टेक ट्यूबर्स। आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलेगा। धन्यवाद।